अरे वाह, मैं तो बड़े दूध वाले चॉकलेट को लूंगा। और डार्लिंग, तुम छोटी वाली को लोगे? तो ये लो, और जो भी सबसे पहले चॉकलेट को खाकर खत्म करेगा उसे मिलेगा यह कैंडी बार। अरे वाह, अब तो मुझे जानू से पहले चॉकलेट को खाकर खत्म करना पड़ेगा, वरना यह गेम जानू जीत जाएगा। अरे वाह, चॉकलेट तो खत्म हो गई और इस गेम को मैं जीत गई। अब मैं जल्दी से कैंडी के बाल को ले लेती हूँ और फिर इसको गर्म पानी में डुबो कर देखती हूँ आखिर इसमें क्या निकलता है। मगर उससे पहले दारू पीना पसंद करते हो या दूध? चलो, दूध पीने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में माँ जरूर लिखें। धन्यवाद।